क्यों है, क्या ये सेफ है, या इससे हमें करने से कटपट की आवाज़ आने से कोई परेशानी हो सकती है। अक्सर हम अपनी उंगलियों को इस तरीके से चटकाते रहते हैं, तो क्या ये हमारे लिए सेफ है या आगे चलकर इससे कुछ परेशानी भी बढ़ सकती है। अनटिल अनलेस आपके जोड़ों से कोई परेशानी नहीं होती है, जैसे कि आपके जोड़ों में दर्द होना, स्वेलिंग का गर्माहट महसूस होना, रेड हो जाना, अगर ये सब परेशानियां नहीं हैं तो बिल्कुल सेफ है। ये कटपट की आवाज़ बहुत ज़्यादा आपको परेशान नहीं करनी चाहिए। लेकिन अगर ये सारी परेशानियां भी हैं और इसके अलावा भी जोड़ों से, घुटनों में से कटकट की आवाज़ आ रही है, तो डेफिनेटली आपको अपने किसी ऑर्थोपेडिशियन और फिजियोथेरेपिस्ट को अप्रोच करना चाहिए। तो मैं ये बताऊंगी कि जो जोड़ों की कटपट आवाज़ आती रहती है, ये दो तरीकों से होती है। पहला है इसका रीज़न पैथोलॉजिकल और दूसरा है फिजियोलॉजिकल। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करेंगे फिजियोलॉजिकल चेंजेस की। तो बेसिकली हमारे जो जॉइंट्स होते हैं, जैसे कि हमारे हाथ में, हमारे घुटनों में, ये एक साइनोवियल जॉइंट है। तो इसमें साइनोवियल फ्लूइड होता है जिसको, तो ये साइनोवियल फ्लूइड के अंदर बेसिकली आपके कुछ गैसेस होते हैं, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, ये सब प्रकार की गैसेस होती हैं। तो जब हम अपने जोड़ों को खींचते हैं या बर्स्ट कर जाते हैं, तो दिस इज कॉल्ड बेसिकली बर्स्टिंग ऑफ द गैस बबल्स इन द जॉइंट। तो उंगलियों को चटकाते हैं हम, कुछ लोग अपनी गर्दनों को चटकाते हैं, अपने स्पाइंस को रोटेट करते हुए चटकाते हैं। स्ट्रेचिंग की वजह से जो गैसेस है वो बर्स्ट होती हैं और इस वजह से वो आवाज आती है। अनटिल अनलेस आपको कोई साइन एंड सिम्टम नहीं है, डेफिनेटली ये सेफ है। अब हम बात करते हैं पैथोलॉजिकल रीजंस, जिसकी पहला रीजन है हमारा ओवरयूज इंजरी। ओवरयूज का मतलब होता है जब हम जोड़ों को हद से ज़्यादा इस्तेमाल में लेकर आते हैं और एक्टिविटीज़ हमारी बहुत ज़्यादा होती हैं और उसकी वजह से हमारी रिपीटेड मूवमेंट हो रही है, जब उसकी वजह से वीक हो जाते हैं, जिसकी वजह से उनमें कटपट की आवाज़ आती है। तो दूसरा रीज़न है हमारे जो शरीर में होने वाले कुछ डीजेनरेटिव चेंजेस होते हैं। डीजेनरेटिव चेंजेस का मतलब होता है कि समय के अनुसार कुछ जोड़ों में तब्दीलियां आने लगती हैं। जोड़ों में जो स्पेस है वो धीरे धीरे कम होने लगता है, और या फिर उसका साइनोवियल फ्लूइड जिसकी मैंने बात की थी वो धीरे धीरे कम होने लगता है। जॉइंट्स में कुछ चेंजेस आने लगते हैं, ऑस्टियोफाइट्स डेवलप होने लगते हैं। तो इसकी वजह से भी आपके जोड़ों में कटपट की आवाज़ आ सकती है। दूसरा रीजन है हमारा अर्थराइटिक चेंजेस। तो जो कि डीजेनरेटिव चेंजेस 40 से 50 के बाद आमतौर पे आना शुरू होते हैं, जो कि हम एक्सरे में देखते हैं। उसकी वजह से हमारे इसमें गठिया यानी अर्थराइटिस के कुछ चेंजेस आने लगते हैं और इसकी वजह से भी हमारे कटपट की आवाज़ हम अक्सर सुनते हैं और हमारे घुटने में दर्द होता है। रीजन आता है पेटेलर की मोबिलिटी कम होना। पेटेला जो है वो हमारे जो हमारे घुटना होता है उसके उठा हुआ है, जिसको नी कैप भी बोलते हैं, एक छोटी सी बोन होती है, उसकी अगर मोबिलिटी कम हो जाए, मतलब वो जाम होने लगे, उसमें रेंज ऑफ मोशन जो कि वो कम हो जाए, तो इसकी वजह से भी आपके जोड़ों में कटपट की आवाज़ सुनाई देने लगती है। मसल की ऑप्टिमल लेंथ होती है, या तो वो धीरे धीरे शॉर्टन हो जाती है क्योंकि हम उसको अक्सर यूज नहीं कर रहे होते हैं। तो जो हमारी थाई मसल है, जो हमारी काफ मसल है, अगर वो टाइट हो जाए, उसमें स्पाज्म डेवलप हो जाए, तो डेफिनेटली वो आपके जॉइंट्स को, मोबिलिटी को कम करेगी। और वीकनेस ऑफ मसल्स, अगर हमारी सेफ मसल बनी बिकॉज ऑफ एनी रीजन, चाहे वो ओवर यूज इंजरी की वजह से हुआ या फिर अर्थराइटिक चेंजेस की वजह से हुआ, डीजेनरेटिव चेंजेस की वजह से हुआ और प्रॉपर यूज में नहीं आती हैं, तो हमें अक्सर वो जॉइंट्स को पकड़ने में सक्षम नहीं रहती हैं। आखिरी हमारा रीजन है मेल अलाइनमेंट। मेल अलाइनमेंट क्या होता है? अक्सर है हमारी थाई बोन, जिसको हम फीमर कहते हैं, का उसके नीचे हमारी होती है टिबिया और फिबुला, और नेक्स्ट है बीच में हमारा जो नी कैप होता है उसको हम पेटेला कहते हैं। तो अगर इसमें इम्बैलेंस हो जाए, कोई मेल अलाइनमेंट हो जाए, की वजह से डेफिनेटली कुछ चेंजेस आने लगते हैं जॉइंट्स में, और ये जॉइंट्स रिजल्ट करती है आपके क्रैकिंग या पॉपिंग साउंड की, जिसको हम कटपट की आवाज़ करते हैं। तो इस तरीके से हम अपने जॉइंट्स को इवैल्यूएट कर सकते हैं, एक सेल्फ असेसमेंट कर सकते हैं कि हमारा पैर ठीक है कि नहीं है,